देखिए पूरा सर्दी का मौसम है, बच्चों को खांसी और सर्दी है, तो इनके लिए एक दवा बना रहे हैं जो कि रात को सोते समय बच्चों को एक चुटकी बराबर देना है। उसके बाद ना दूध और खाना देना चाहिए। आधे घंटे के बाद में जो भी आपका रूटीन दूध और पानी दे सकते हैं। इसके लिए हमको चाहिए दालचीनी चाहिए हमको 100 ग्राम, और छोटी इलायची चाहिए 10 ग्राम, और आपको काली मिर्ची चाहिए 10 ग्राम, और जावित्री चाहिए 5 ग्राम, और सौंठ चाहिए आपको 100 ग्राम। ठीक है जी। ये और लौंग लेंगे हम 10 ग्राम। ये पूरे मसाले, ये देखिए हो गया लौंग हो गया आपको 10 ग्राम। अब ये पूरा एक मिक्सी में लेके इसको ग्राइंड करेंगे। इसमें और एक कम हो गया, हमारे मम्मी ला दिए, ये है मुलेठी भी इसमें ऐड करेंगे, जो कि आपको अक्खा इस प्रकार दिखता है। मुलेठी अति मधुरम बोलते तेलुगु में, खाने से बहुत मीठा रहता है। डालो 10 ग्राम डालो। अब इसको ग्राइंड करेंगे मिक्सी में डाल के। ठीक है जी। तो भाई पहले मैंने मसाले बताए थे, तो उसमें सौंठ था, सौंठ को मैं पीस के उसको साइड में रख दिया। बकिया मसालों को अब मैं पीसने जा रहा हूँ। तो एक बार चेक करेंगे कितना है हमारा पाउडर हो गया है। देखिए ये हमारा इतना अपना फाइन पाउडर हो गया है। अब इसके बाद में जो है हम इसको बच्चों को एक चुटकी भर लेंगे, इतना सा। ठीक है, थोड़ा शहद में इसको मिला के बच्चों को हम खिला देंगे। बच्चों को खिलाने के बाद में जो है सो उनको पानी और दूध, कोई भी खाना वगैरह कुछ नहीं देना है। और आधे घंटे के बाद जो है सो आप कुछ भी देते हो। देखिए उन मसालों का लिस्ट मैं आपको लिस्ट में लिख दिया हूँ, आप इंग्लिश में या तेलुगु में देख लीजिए उसकी क्वांटिटी। लेकिन क्वांटिटी का थोड़ा ध्यान रखिए, क्वांटिटी हिसाब से मिलाना है। ठीक है, और दवा यूज़ करिए, खुश रहिए, सुस्त रहिए, और अपने साथियों को भी खुश रखिए। अब बच्चों को एक चुटकी है, अब बड़ों को हाफ स्पून ले लीजिए, बस हाफ स्पून, और शहद में मिला के ले लेना है। सुबह और शाम 2 टाइम ले लीजिए बस। चलो देखिए, इसको मैं पूरा डब्बे में उठा लिया। ये मेरा पूरा डब्बा हो गया। इतना मेरा इसका ढक्कन देखो यहाँ